Good morning to all. I am Varsha Soni, lecturer English, Government Higher Secondary School, Chinpur, District Korba. Today we will read class 10th unit 1st reading B poem How the Little Kite Learned to Fly. हम लोग साथ साथ अनुवाद भी समझते जाएंगे, उसका ट्रांसलेशन. I never can do it, the little kite said, as he looked at the others high over his head. मैं यह कभी नहीं कर सकती, छोटी पतंग बोलती है. जब उसने दूसरों को अपने सिर के ऊपर उड़ते हुए देखा. I know I should fall if I tried to fly. Try, said the big kite, only try. मैं जानती हूँ मैं गिर जाऊँगी यदि मैंने उड़ने का प्रयास किया. फिर बड़ी पतंग बोलती है, तुम ट्राई करो, बस ट्राई करो. ओह, आई फियर यू नेवर विल लर्न एट ऑल. बट द लिटिल काइट सेड, आई एम अफ्रेड इफ आई फॉल. द बिग काइट नॉडेड, वेल, गुड बाय, आई एम ऑफ. And he rose towards the tranquil sky. बड़ी पतंग बोलती है, अन्यथा मुझे डर है, तुम इसे कभी सीख नहीं पाओगी. यदि प्रयास नहीं करोगी तो तुम उड़ना कभी नहीं सीख पाओगी. फिर भी छोटी पतंग बोलती है, नहीं, मैं डर रही हूँ, मैं गिर जाऊँगी. फिर बड़ी पतंग बोलती है, ठीक है, मैं चल रही हूँ. मैं अलग हूँ, और शांत आकाश की ओर वो उड़ जाती है. Then the little kite pirouetted at the side, and trembling, he shook himself free for flight. First whirling and frightened, then braver grew. Up he rose through the air alone, till the big kite, looking down, could see the little one rising steadily. अब बड़ी पतंग चली गई. फिर छोटी पतंग को लगा कि उसको वो प्रभावित हुई कि सब उड़ सकते हैं, मैं क्यों नहीं उड़ सकती. और एक बार फिर से बड़ी पतंग की ओर देखती है, और वो कांपते हुए, ट्रेम्बलिंग मीन्स शेकिंग, कांपते हुए अपने आप को फिर से उड़ने का प्रयास करती है. पहले क्या करती है वो, विरलिंग, गोल गोल घूमकर चक्कर लगाते, डरते हुए, फिर भी बहादुरी से ऊपर की ओर उड़ने का प्रयास करती है. अब फिर धीरे धीरे जब वो ऊपर हवा के साथ अकेले उड़ती जाती है, फिर जब बड़ी पतंग नीचे देखती है कि छोटी पतंग धीरे धीरे उड़ कर के ऊपर उठ रही है, धीरे धीरे वो ऊपर उड़ कर के उठ रही है. Then how the little kite thrilled with pride as he sat with the big kite side by side, while far below he could see the ground and the boys like a small spot moving round. They rested high in the quiet air, and only the birds and clouds were there. फिर जब छोटी पतंग एकदम खुशी से रोमांचित होकर, मतलब खुशी से एकदम प्राउडी होकर, गर्व के साथ, हाँ मैं उड़ सकती हूँ, ऐसा करके उड़ती है. फिर बड़ी पतंग के साथ साथ उड़ते रहती, साथ साथ किनारे किनारे वह चलते रहती है. जब वह ऊपर से नीचे मैदान की ओर देखती है, तो जो नीचे बच्चे घूमते हुए रहते हैं, वो ऊपर से नीचे एकदम छोटे छोटे धब्बों के समान दिखाई देते हैं. They rested high in the quiet air. और उन्होंने अब ऊपर शांत हवा में विश्राम किया, मतलब ऊपर आकाश में वो छोटी पतंग भी उड़ रही है, और बोलती, ओह, अब मैं कितनी खुश हूँ. और ऊपर बादल में केवल पक्षी और बादल थे. एंड ओनली द बर्ड्स एंड क्लाउड्स वर देयर. ऊपर में केवल पक्षी और बादल ही दिखाई दे रहे थे. ओह, हाउ हैप्पी आई एम, द लिटिल काइट cried, and all because I was brave and tried. ओह, मैं कितनी खुश हूँ, छोटी पतंग खुश होकर के चिल्लाती है और बोलती है कि ये सब मेरे ही साहस का परिणाम है कि मैं यदि प्रयास नहीं करती तो मैं उड़ नहीं पाती. द मॉरल ऑफ दिस लेसन यही है
कि कुछ भी काम करो, प्रयास करोगे तो सफलता प्राप्त अवश्य होगी।